दोस्तों कोल्ड या कफ सिर्फ सर्दी नहीं होती है, ये बॉडी का क्लीनिंग मोड है। कोल्ड या कफ यूजुअली होती है वायरस के अटैक से। हमारा बॉडी म्यूकस बनाती है जो जर्म्स को बाहर निकालता है, और कफ भी एक रिफ्लेक्स है बॉडी के अंदर से अनवांटेड पार्टिकल्स को पुश करने के लिए। और हाँ, इस कंडीशन में बॉडी फाइट भी कर रही होती है और इम्यून सिस्टम जर्म्स के खिलाफ काम कर रहा होता है। सो चिल यार, ये नॉर्मल है। लेकिन ध्यान रहे, अगर कफ या कोल्ड 2 या 3 हफ्तों से ज्यादा हो, साथ में हाई फीवर, चेस्ट पेन या ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो, तो तुरंत डॉक्टर से चेकअप करवाओ। दोस्तों कॉमन कोल्ड बॉडी के क्लीनिंग मोड तक तो ठीक है, लेकिन सीरियस साइन इग्नोर मत करो।